साउंड प्रेजेंट कहते हैं। डीजे राम सिंह ब्लॉक कावत से डीजे के साथ कोई भी छेड़छाड़ ना करे और ना ही डीजे ऑपरेटर और डीजे मालिक के साथ कोई बदसलूकी करें। हम आप लोगों के मनोरंजन के लिए ही आए हैं। सीएम साउंड प्रेजेंट खोला बेरा से बारे में जब भी कोई पूछे तो मेरी पहचान बता देना। बाद में कोई पूछे कि वो डीजे वाला कौन था तो छाती ठोक के मेरा नाम बता देना। डीजे बीएम रिमिक्स 7 बजे से लोग हमको प्यार से सीएम साउंड प्रेजेंट कहते हैं। मैं बहुत जिद्दी किस्म का इंसान हूँ जो ठान लेता हूँ उसे पूरा करने के लिए अपनी जिंदगी दांव पर लगा देता हूँ, सोचता तक नहीं। और आज जनता मुझे उस कुर्सी पर देखना चाहती है। आपका और मुझमें ज्यादा फर्क नहीं है, एक स्मॉल डिफरेंस है। आपकी बातों पर जनता तालियां बजाएगी लेकिन मेरी बातों पर सीटियां बजाएगी। सीएम साउंड प्रेजेंट खोला बेरा से जिसमें